हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करने वाले हैं कि सर्दी, खांसी, जुकाम को कैसे ठीक किया जाए। आजकल ठंड का मौसम चल रहा है। मौसम में दिन प्रतिदिन बदलाव आ रहा है, जिसके चलते लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम आदि की समस्या बहुत तेजी से हो रही है। चाहे छोटे बच्चे हों, नौजवान लोग हों या फिर बूढ़े व्यक्ति। सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या आजकल 90% लोगों को हो रही है। तो दोस्तों, सर्दी, खांसी और जुकाम को ठीक करने के लिए आज हम देसी और घरेलू नुस्खे के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसको आप अपने घर पर ही बहुत आसानी से बना सकते हैं और आपको मार्केट से कुछ भी खरीद कर लाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, जिसको बनाने के लिए आपको 8 से 10 लिप्टिस के पत्ते चाहिए, 8 से 10 अमरूद के पत्ते और 10 से 12 तुलसी के पत्ते लेने चाहिए और 20 ग्राम अदरक लेनी चाहिए। अमरूद और तुलसी और लिप्टिस के पत्तों को साफ पानी से धोकर एक बर्तन में रख लेना चाहिए। उसी बर्तन में 20 ग्राम अदरक को कूट कर डाल देना चाहिए और फिर उस बर्तन में 1 गिलास पानी डालकर खूब अच्छे से खौला लेना चाहिए। जब वह पानी काला हो जाए, तब उसे एक छन्नी की सहायता से छान लेना चाहिए और हल्का गर्म करके सुबह शाम पीना चाहिए, जिसको पीने से आपकी सर्दी, खांसी या जुकाम जैसी समस्या सिर्फ़ और सिर्फ़ 2 दिनों में ही खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।